नमस्कार। ये नुस्खा सिर्फ 3 दिन ले लो, आपको मौसम जनित बीमारियों से होने वाली सर्दी, खांसी, वायरस, इम्यूनिटी सिस्टम, खून की कमी, अच्छी नींद के लिए 3 दिनों में ही फर्क नज़र आने लगेगा। 10 बादाम रात को भिगो दें, 3 छुहारे इसके साथ में भिगो दें। बादामों को सुबह छील के छुहारों की गुठली निकाल लें, फिर 1 गिलास दूध में इस पेस्ट को मिला दें। गर्म होने के बाद में इसमें थोड़ी हल्दी और थोड़ा दालचीनी मिला करके एक उबाल ले लें। फिर इसको 1 गिलास में छान लें और शुद्ध गाय का देसी घी 1 चम्मच मिलाकर रात को सोने से पहले पी लें। अच्छी नींद आने से और मौसम जनित बीमारियों से 3 दिन में ही आराम मिलने लग जाएगा। 3 दिन में नहीं मिलता है तो 1-2 दिन और ले सकते हैं। स्वस्थ रहें, प्रसन्न